हेलो बच्चों, वेलकम टू चुन्नी मुन्नी किड्स। बच्चों, आज हम इसमें कलर करेंगे। ये है हमारे पास केकड़ा। केकड़े में हम कौन सा करेंगे? वाइट? नो, रेड। यस, हमने रेड कलर कर लिया और केकड़ा जा रहा है। बाय बाय। अब हम मगरमच्छ पे कलर करेंगे। मगरमच्छ पर हम कौन सा कलर करते हैं? येलो? नो। पिंक? नो। ब्लैक? नो। ग्रीन? यस, ये ग्रीन कलर। मगरमच्छ भी जा रहा है। वाओ, बाय बाय। अब हमारे पास आएगा पैरोट। पैरोट में हम कौन सा कलर करना पसंद करते हैं? चलो देखते हैं। यह है पैरोट। बहुत प्यारा सा पैरोट है। पिंक कलर? नो।